आज हम आपकी मुलाकात कराएंगे अपने मुर्गों से जो जानवर घर पे लिए हुए हैं, रखे हुए हैं। तो एक अलहदा से मैंने अब उनकी एक जगह मखसूस की हुई है। तो आइए हम आज बहुत शौक कर रहे हैं तो उनसे ज़रा मुलाकात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आइए चलते हैं। अच्छा जी, ਇੱਥੇ ਦੇ ਹੁਣ थोड़ा ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ हैं। ਇਹ देखो मेरे पौधे वगैरह, गुलाब मेरा अच्छे तरीके ਨਾਲ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਸੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਮੁਰਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਤੇ ਖਾ ਗਏ ਸਨ। तो दोबारा तो मैं ज़रा इनू संभाल की है, तो अल्लाह का शुक्र है कि चल पाया। कुआरगंदल माशाल्लाह मेरी बड़ी अच्छी फुल रही है। यदी भी रेसिपी तुहाडे नाल शेयर करांगे इंशाअल्लाह। तो यह मैं धनिया लगाया तो नाल पुदीना लगाया, तो इंशाअल्लाह ये भी जैसे जैसे ग्रोथ करेगी तो मैं तुहानू दसांगा। तो आ जाओ फिर हुण तुहानू अपने मुर्गियां नाल मुलाकात कराने हैं। लो जी, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, आ गए जी, आ गए आ गए जी, आ गए जी। असी होर दसो, हाँ की रौला पाई जाते सो, की हो गया? अच्छा जी, चलो आ जाओ फिर तुसी। लो जी, वाह जी वाह, मुर्गी ने अंडा दे दिता है जी। ठीक है, तो ये भी चुक लवांगे। अच्छा जी अच्छा, लो जी। आज माशाल्लाह तकरीबन 5 अंडे हो गए ने मेरे, असील मुर्गे ने मेरे। हाँ जी, है लो जी, तुसी भी आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तुसी भी आ जाओ। चलो हेलो, चलो जाओ जाओ, बाहर जाओ, बाहर फिरो टुरो। शाबाश शाबाश, चलो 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 चलो, शाबाश, चलो। हाँ शाबाश। हाँ जी, तुसी दसो तुसी की खाना? ये ज़रा थोड़े दिनों तो लैके आया, तो ये हजे थोड़ा जिहा मैनू तंग कर रहे, तो इस वास्ते इन्हों मैं हजे खुडले तो बाहर नहीं कढ़दा। तो मैं इन्हों इत्थे अंदर ही बाजरा पावांगा। लो जी, इन्हों की फीड है। बाजरे के अलावा कनक गंदम वगैरह जो है ना ये मैं शामिल करता हूँ। खाओ खाओ खाओ। हाँ जी हाँ जी, तुसी भी आ गए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। आओ वेखो मेरा शेर। हल हल हल, बड़ियां चुंझा मारदा वा है भाई। खाओ खाओ मेरा पुत्र, खाओ। शाबाश, शहजादा शहजादा, ये शहजादा मेरा। हजे ज़रा नवे हैं, तो इन्हों वास्ते इन्हों मैं ज़्यादा बाहर नहीं कढ़दा, तो उडारियाँ मारते हैं, गली च चले जाते हैं। तो इस वास्ते इन्हों ज़्यादा मैं हजे अंदर ही रखता हूँ।
हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ मेरा बच्चा, आ जा बल्ले भाई बल्ले बल्ले। चलो चलो अंदर चलो अंदर चलो। शाबाश शाबाश। बस चलो भाई तुसी भी चलो। बब्बर शेर मेरा शेर मेरा शेर मेरा। चलो चलो शाबाश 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 अंदर चलो। ए तुहाडी खैर होवे। चलो बेटे चलो शाबाश शाबाश। ए लाओ जी अपने घर दे विच, ठीक है। पानी वगैरह पाते ने, बाजरे पा दिते ने। हाँ जी ठीक है। फिर हुण फिर किसी होर दिन दोबारा इन्हां नाल मुलाकात तुहाडी करावांगे। जू ग्रोथ होएगी अंडे देणगे और इंशाअल्लाह जदों अंडियां ते बिठावांगे मुर्गी नूं फिर भी तुहानूं दस्सांगे, ठीक है जी। ते तुहाडे नाल इंशाअल्लाह नैक्सट किसी होर व्लॉग ते फिर मुलाकात करांगे। हुण तक दा बहुत बहुत शुक्रिया साढ़े साथ रहन दा। ते व्लॉग अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सबसक्राइब कर लियो, बैल आइकॉन प्रेस कर लियो ताकि आने वाली वीडियो जी है तुहानूं इन टाइम मिल सके। अज का व्लॉग साडा तुहानूं कैसा लगा इनबॉक्स में मैनूं जरूर दस्सिओ। ते इंशाअल्लाह किसी और व्लॉग के नाल या रेसिपी फिर हाज़र होवांगे।